आज हमारे पास एक यामाहा का साउंड मिक्सर आया है। कस्टमर का कहना है कि पावर नहीं आ रहा है। पावर सप्लाई निकलने के बाद पता चला इसका माइनस वोल्टेज खराब है। अभी पावर सप्लाई तो बना दिया, अभी फिटिंग करके चेक करते हैं। मेरा दिल जिस दिल पे मेरा